हाय दोस्तों, मैं आपका दोस्त बजरंग वर्मा। और यहाँ पे मैं एक छोटी सी कोशिश करना चाहता हूँ आपकी भागदौड़ भरी जिंदगी में, आपकी टेंशन भरी जिंदगी में थोड़ा सा समय निकाल के चाहता हूँ कि मैं आप लोगों को हंसाऊं। हंसाना बहुत ही मुश्किल काम होता है। आप किसी को रुला सकते हो बट हंसाना मुश्किल काम होता है। उसी के तौर पे मैंने अपना एक चैनल चालू किया है। होप सो आप इसको लाइक करेंगे। एंड बीइंग अ फर्स्ट वीडियो, मैं अपना पहला वीडियो आप लोगों के सामने पेश करना चाहता हूँ। आप इसे देखिएगा और आप डिसाइड कीजिएगा कि आपको कैसा लगा। मैं बताना चाहूँगा कि हमारे रोज़मर्रा ज़िंदगी में हर जगह कॉमेडी सिर्फ डिपेंड करता है कि हम उसे किस तरह से देख रहे हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि ठंडी के समय में जब हम अपनी एक्टिवा स्टार्ट करते हैं तो वो एक्टिवा भी आपको जो है कॉमेडी का टाइम देती है, कॉमेडी देती है। किस तरह से मैं आपको बताता हूँ। आप सुबह सुबह घर से निकले हो और अपने घर पे बाय, लव यू बेबी बाय, आप घर पे जा रहे हो, बिल्डिंग के नीचे आ रहे हो, आप अपनी एक्टिवा के पास आ रहे हो। अपनी एक्टिवा को जब स्टार्ट करने जाते हो तब जब अपने एक्टिवा को स्टार्ट करते हो तो होता आपके साथ ये है। आप परेशान होते हो, बीवी हंस रही है, गाड़ी हंस रही है, थोड़ा टेंशन होता है आपको। अब उसके बाद में चालू हो जा, बाजू वाली शर्मा भी देख रही है। देख रही है यार, शर्मा चालू क्यों नहीं हो रही। हाँ बेबी, हो रहा है, इट्स ओके। आपका ध्यान दोनों तरफ उसके बाद में प्लीज चालू हो जाए यार, सेटिंग हो रही क्यों खराब कर रही है। ऐसे फील होता है कि गाड़ी भी आपके नहीं चालू होती, जा जो करना है कर ले, मैं तो नहीं हो रही। उसके बाद प्लीज यार, अब तक क्या या डन डन परफेक्ट। तो इस तरह से आपको जो है कॉमेडी मिलती है, डिपेंड करता है आप इसे किस तरह से लेते हो। दोस्तों होप सो आपको मेरी ये पहली मोमेंट जो है पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और हमारी वीकली अपडेट्स जो है आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। थैंक यू सो मच।